हेलो जी, गुड मॉर्निंग। मैं हूँ गीतांजलि और ये है हमारा मिनी ब्लॉग का 36। भैया हमारी जो सर्दी जुकाम हो गया है ना, जाने का नाम ही ना नहीं ले रहा है। हम भी तुलसी गुड़ और जो काली मिर्च होता है उसको कूट कूट के हम भी भैया काढ़ा बना के पी रहे हैं। ये सब अंग्रेजी दवाइया से ठीक ना है जी, कोनो हानि भी ना नहीं पहुँचाएगा। तो आज है सैटरडे और सैटरडे के दिन हम बनाते हैं अपना फेवरेट खिचड़ी और तो खिचड़ी बनाते समय हम रिकॉर्ड करना ही भूल गए। खिचड़ी के साथ मैंने आलू भी उबाल लिया था। तो चलिए जी, निकालते हैं इसका छिलका और बनाते हैं इसका कचौड़ी। मैंने कढ़ाई को गर्म करने के बाद उसमें थोड़ा सा तेल और जीरा को डाला। उसके बाद मैंने प्याज को थोड़ा सा सुनहरा होने तक और फिर मैंने उसमें डाला टमाटर। बड़ी मजेदार चोखा तो बन गया। तो सोचे कि भाई लगले हाथे 2 रोटियों सेक लेते हैं। तो चलिए जी, हम भी हो जाते हैं खा पी के नहा धोआ के रेडी। इसी के साथ वीडियो को एंड करते हैं। अगर ब्लॉग अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। बाय बाय।